सैम मैं ऑफिस जा रही हूँ। अच्छा सुनो शताक्षी, 5,000 रुपये देकर जाना, घर का राशन खत्म है। ओके। ठीक है मैम, आपका पार्सल। फिर लड़की कहती है, पार्सल किस नाम से? लड़का कहता है, आपके पति के नाम से है। तभी पति कहता है, आ गया मेरा पार्सल, और कहता है, पैसे दे देना। लड़की पैसे दे देती है। फिर अगले दिन पति और पैसे मांगता है। लड़की कहती है, कल तो दिए थे। लड़का कहता है, कम थे। फिर लड़की अपना क्रेडिट कार्ड देती है, बहुत सारे पैसे निकालता है। फिर जो हुआ। बेटा, इसे नजरअंदाज मत करना। 2 घंटे में खुशखबरी मिलेगी, लेकिन तुम्हें मेरा काम करना होगा। इस वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और जाते जाते कमेंट में दुर्गा मान लिखना ना भूलें।